हेलो दोस्तों, मैं विशाल और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दोस्तों। जैसे कि आपको फेसबुक एप्लीकेशन की स्टोरी साउंड प्रॉब्लम आ रही है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करेंगे आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, जैसे कि हम फेसबुक की स्टोरी चला रहे हैं, तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर आपको यहाँ पर साउंड प्रॉब्लम आ रही है, साउंड की आवाज़ नहीं आ रही है। आप देख पा रहे होंगे इस प्रकार से अगर ये प्रॉब्लम आपको आ रही है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करेंगे आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। हाउ टू फिक्स साउंड प्रॉब्लम फेसबुक। जैसे कि हम यूट्यूब एप्लीकेशन को चला रहे हैं, लाइव प्रूफ बताएंगे दोस्तों। हम लाइव प्रूफ पे आपको देख पा रहे होंगे इस वीडियो के कमेंट्स में अगर आवाज़ आ आपको रही हंसी ना है। आई तो एंड एक महीने का यहाँ पर आप जैसे फेसबुक एप्लीकेशन की स्टोरी देखने जा रहे हो किसी की भी, तो आपको साउंड प्रॉब्लम आ रही है। जैसे कि हमने यहाँ से ले ली है, ये ले ली है, तो आपको यहाँ पर साउंड प्रॉब्लम आ रही है। अगर ये प्रॉब्लम आपको भी आ रही है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करेंगे आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं वीडियो को। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद में सर्च बार पे आप सर्च करते हैं फेसबुक एप्लीकेशन को। एंड अगर अपडेट आ रहा है तो अपडेट कर लेना है दोस्तों। इसके होने से भी ये प्रॉब्लम आ जाती है, कभी कभी बग आ जाता है फेसबुक एप्लीकेशन में। तो आपको इतना मेथड करने के बाद में सेकंड मेथड करना है, आपको अपना फेसबुक पर लॉन्ग प्रेस करना है। लॉन्ग प्रेस करने के बाद में आपको स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर मोर फ्यूचर का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में एक और ऑप्शन आएगा, यहाँ पर आपको ऐप इन्फो का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है दोस्तों। तो आपको इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद में दोस्तों आप फेसबुक की एक सेटिंग पे आ जाते हो। आने के बाद में यहाँ पर स्टोरेज का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। स्टोरेज पे क्लिक करके क्लियर कैच कर लेना है। एंड बैक होकर आपको फोर स्टॉप कर लेना है। कुछ इस प्रकार से परमिशन पे जाना है दोस्तों। परमिशन को सभी अलाउ रखना है, कैमरा वीडियो सब। जैसे ये नॉट अलाउड है तो इनको अलाउड रखना है। इतना करने के बाद में दोस्तों आपको अपना सेटिंग ओपन करना है। सेटिंग ओपन करने के बाद में साउंड एंड वाइब्रेशन में जाना है। और आपको जो मीडिया, रिंगटोन, नोटिफिकेशन, अलार्म अगर ये कम है तो इनको ज़्यादा रखना है। इनको रखने के बाद में आपको अपना मुँह एक बार साउंड देख लेना है सभी प्रकार का। इतना देखने के बाद में आप जैसे फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन करोगे तो आपको चेक करना है। अगर फेसबुक पर फिर भी ये प्रॉब्लम आए तो एक सेटिंग और बताएंगे, नहीं आती है, अगर हो जाती है तो बढ़िया है। तो हम जैसे फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद में तो जैसे हमने यहाँ पर फेसबुक ओपन किया है, ओपन करने के बाद में हम स्टोरी चलाएंगे किसी की भी, तो साउंड आवाज़ इस प्रकार से ये देख पा रहे होंगे आप, प्यार की आने लग चुकी है आपका है सब और आपकी जो प्रॉब्लम आ रही थी वो सॉल्व हो चुकी है। तो आई होप दोस्तों, उम्मीद है अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लेना है। थैंक यू वॉचिंग दिस वीडियो।